बोलो श्री रामायण मैया की जय, श्री रामचंद्र भगवान की जय। अति सरोस माखे लखनो, लख सुनि शपथ प्रवान। सवै लोक सब लोकपति, चाहत भावरि भगवान। लखन श्री रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। लक्ष्मण जी को अत्यंत क्रोध से तामस माया हुआ देखकर और उनकी प्राणिक सत्य सौगंध सुनकर सब लोग भयभीत हो जाते हैं और लोकपाल घबराकर भागना चाहते हैं। जगु भय मगन गगन भयो बानी, लखन बाहुबलि विपुल बखानी। तात प्रताप प्रभाव तुम्हारा, को करि सकल को जानन हारा। श्री राम। सारा जगत भय में डूब गया है। तब लक्ष्मण जी के अपार बाहुबल की प्रशंसा हुई। आकाशवाणी हुई, हे तात, तुम्हारे प्रताप और प्रभाव को कौन कह सकता है और कौन जान सकता है। अनुचोचित काजू कियो छको, समझ करऊं भल कहा सबको। सहसा कर पूछे पछुताही, कहो वेद बोध ते बोध नाही। परंतु कोई भी काम को उसे अनुचित उचित खूब समझ बूझ कर किया जाए तो सब कोई अच्छा कहता है। वेद और विद्वान कहते हैं कि जो बिना विचारे जल्दी से किसी काम को करके पीछे पछताते हैं वे बुद्धिमान नहीं हैं। सुने सुर बचन लखनु सकुचाने, राम सिया सादर सम्माने। कहि तात तुम नीति सुहाई, सब ते कठन राज मधुभाई। देववाणी सुनकर लक्ष्मण जी सकुचा गए। श्री रामचंद्र जी और सीता जी ने उनका आदर के साथ सम्मान किया और कहा, हे तात, तुमने बड़ी सुंदर नीति कही है। हे भाई, राज्य का मद सबसे कठिन मद होता है। जो अचबत नपमाता होते ही, नाहिन साधु सभा जैसे। सुनहु लखनु भय भलत शरीरा, विधि प्रपंच मह सुना न दीशा। जिन्होंने साधुओं की सभा का सेवन सत्संग किया नहीं है, वे ही राजा राजमद रूपी मदरा का आचमन करते ही पीते हैं, मतवाले हो जाते हैं। हे लक्ष्मण सुनो, भरत सरीखा उत्तम पुरुष ब्रह्म की सृष्टि में ना तो कहीं सुना गया है न देखा गया है। भरत है होए न राज मधु, विधि हरिहर पद पाए। कबहुन की काजी सीख रनी, क्षीर सिंधु बिन साय। लखन श्री रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। अयोध्या के राज की तो बात ही क्या है। ब्रह्मा विष्णु और महादेव का पद पाकर भी भरत को राज का मद नहीं होने का क्या काफी काजी की बूंदी से श्री रस समुद्र नष्ट हो सकता है, फट सकता है। त्रुमुरु तरनु तरने मको गेलहि, गगन मगन मुघ मेघ मिलहि। गोपद जल बूढ़हि घट जोनी, सहज क्षमा बरु छोड़े छोनी। अंधकार चाहे तरुण मध्यांत के सूर्य को
निगल जाए, आकाश चाहे बादलों को क्षमा कर मिल जाए, गौ के खुर इतने जल में अगशत जी डूब जाएं और पृथ्वी चाहे अपनी स्वाभाविक क्षमता सहनशीलता को छोड़ दे। मशक फूक मकुमेरु उड़ाई, होए नन पे मधु भरत ही भाई। लखन तुम्हार सपत प्रतुआना, सोचि सुबंधु नहीं भरत समाना। मच्छर की पूंछ से चाहे सुमेरु उड़ जाए, परंतु हे भाई भरत को राजमत कभी नहीं हो सकता है। हे लक्ष्मण, मैं तुम्हारी शपथ और पिताजी की सौगंध खाकर कहता हूँ, भरत के समान पवित्र और उत्तम भाई संसार में नहीं है। सगनु खेरो अब गुण जलुताता, मिलय रचय पर पांचु विधाता। भरत हंस रविवंश तगाड़ा, जन्म कीन गुण दोष विभागा। हे तात, गुण रूपी दूध और अवगुण रूपी जल को मिलाकर विधाता इस दृश्य प्रपंच जगत को रचता है, परंतु भरत ने सूर्यवंश रूपी तालाब में हंस रूप जन्म लेकर गुण और दोष का विभाग कर दिया है, दोनों को अलग अलग कर दिया है। गहे गुण पय तजी अब गुण बाणी, निज जस जगत कीन उजियारी। कहत भरत गुणशील स्वभाव, प्रेम पयोधि मंगल रघुराऊ। गुण रूपी दूध को ग्रहण करके और अवगुण रूपी जल को त्याग कर भरत ने अपने यश को जगत में उजियाला कर दिया है। भरत जी के गुणशील और स्वभाव को कहते कहते श्री रघुनाथ जी प्रेम समुद्र में मग्न हो गए। सुन रघुबर बाणी विपुधु, देखे भरत पर हेतु। सकल सराहन राम सो, प्रभु को कृपान केतु। लखन श्री रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। श्री रामचंद्र जी वाणी सुनकर और भरत जी पर उनका प्रेम देखकर समस्त देवता उनकी सराहना करने लगे और कहने लगे कि श्री रामचंद्र जी के समान कृपा के धाम प्रभु और कौन है। बोलो श्री रामचंद्र भगवान की जय। श्री रामायण मैया की जय। सत्य सनातन धर्म की जय। गौ माता की जय। अपने अपने माता पिता की जय। श्री हनुमान जी महाराज जी की जय। महाकवि तुलसीदास जी महाराज जी की जय। बोलो